मेरा नाम रमन है जी, पिंड जंगलदा में रहने वाला और मैं एक बीटेक ग्रेजुएट हूं। और उस तो पहले मैं 15 साल एज ए इंजीनियर दिल्ली जॉब की थी, दिल्ली मेट्रो दे विच। तो पिछले तकरीबन 4 साढ़े 4 साल तो मैं ड्रैगन फ्रूट की खेती कर रहा जी। तो इस अलावा तो आप होर जिमें स्ट्रॉबेरी है या पपीता है, इस तरह की होर भी काफ़ी फसलें जी आप उगा रहे हैं। तो ये आप तकरीबन नहीं मतलब कि आप 2018 स्टार्ट किया ड्रैगन फ्रूट, जोड़ा कि इंडिया सब ना पहले साढ़े गुजरात स्टेट ही स्टार्ट हो। तो मैं पहले उत्थे विजिट किया 2-3 बार, क्योंकि एक नवी चीज़ सी, आप तो देखा ही सीगा कि ये बाहरों आंदा है, मतलब कि आप डेली देखते सी कि फ्रूट सब का नाम भी नहीं सी इस चीज़ का पता कि है। उत्थे आप देखा फिर थोड़ा उस चीज़ पर रिसर्च किया कि ये कितों आंदा, तो पता लगे कि ये इंडिया हजे मतलब कि 1.5 साल ही हो इंडिया आए न, और गुजरात ने ही सारे पहला स्टार्ट किया है। उत्थे कुछ फार्म सैट होना शुरू हो गया। तो फिर आप गुजरात गए सी, उत्थे देख के आए किमें किमें स्टार्ट होंगे की किया जा, मतलब किमें उसकी सारी मतलब कि आप उतों सीखा। फिर आप कोशिश की कि आप उतों प्लांट्स लेइए, तो अपने घरद थोड़ा राबता किया। तो मैं जॉब छी तो आप इस फील्ड आ गए फार्मिंग के फील्ड। तो पहले मैं तकरीबन चार कनाल आप स्टार्ट किया, तो 1000 प्लांट्स आप उतों मंगवाए थे गुजरात तो। तो उस तो स्टार्ट किए, हूँ आप उस तो 3 फसल अज की डेट तक लै चुके हैं, जो फ्रूट दी आप 3 फसल ले ली हैं। तो बड़ा अच्छा चल रहा है इस टाइम। जो गल करिए बीज लगते हैं या फिर बूटे लगाने पे? नहीं, इधर ही बूटा लगता है जी, जिन्हों आप मतलब कि आप देख रहे हो तो एक तकरीबन 1 फिट के करीब का बूटा होंगे, वो एक बार ही लगता है। तो एक पिलर नाल 4 लगते हैं, तो तकरीबन 25-30 साल चलते हैं। कितों मिलता है भाजी ये कोई लेना चाहे तो? देखो हूँ तो नर्सरी पंजाब च भी काफ़ी लोग तैयार कर रहे हैं। तो पहला सीगा जी, पहले तो जिमें गुजरात आए थे गुजरात वाले ने भी बाहरों इंपोर्ट करवाए थे। तो हूँ थानू नर्सरी जिमें आप भी तैयार करते हैं, कोई चाहे तो इतों भी ला सकता, वो उन्होंने अपनी मर्जी है। पंजाब होर भी लोग है वो भी तैयार कर रहे हैं या गुजरात भी कर रहे हैं, कुछ लोग तो बाहरों वियतनाम चो भी इंपोर्ट करवा रहे हैं, अपनी मर्जी हैगी जी। ਕਿਵੇਂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸੈਲਰੀ ਪੈਕੇਜ ਤੁਹਾਡਾ ਸੈੱਟ ਸੀ, 15 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਫਿਰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਖਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਕੰਮ ਸਾਰਾ ਛੱਡ ਕੇ ਇੱਥੇ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਫਸਲ ਕਰਨਾ? ਦੇਖੋ ਟੋਟਲੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈਗਾ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦਾ ਜੋਬ। ਜੋਬ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਟੇਬਲ 'ਤੇ ਜੋਬ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ, ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਤੋਂ ਹੀ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਡਿਸੀਜਨ ਔਖਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਟੋਟਲੀ ਮਤਲਬ ਡਿਫਰੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਟ ਕੁਛ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਇਹਨੇ ਵੀ ਬਣੀਆਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈਣਾ ਪਿਆ। ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਆਪਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਆਏ ਔਰ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ ਫਾਰਮਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬੂਟਾ ਲਗਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਫਲ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਫਲ ਤਾਂ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਮਾਰਚ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਬੂਟਾ, ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰੂਟ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ਟੇਸਟ ਫਰੂਟ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਵੇਚਣ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਵੇਂ ਬੂਟਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਅਗਰ ਮਾਰਚ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਾ ਜਾਂ ਮਾਰਚ ਅਪ੍ਰੈਲ 'ਚ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ 2-4 ਫਰੂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਣਗੇ ਉੱਤੇ। ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਛਾ ਫਰੂਟ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਫਰੂਟ ਦੇ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਨੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਖਾਣ ਨੂੰ? ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਸਟਰੋਂਗਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਦੂਸਰਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਫਾਈਬਰ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਐਂਟੀਆਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹ 'ਚ ਵਿਟਾਮਿਨਸ ਕਾਫੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਖਾਣ 'ਚ ਮਿੱਠਾ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਫਿੱਕਾ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਨਾਲ ਡਰਾਬੈਕ ਕਿ ਉਹ 3 ਤੋਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਨੋਰਮਲੀ ਪੁਰਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵਿਅਤਨਾਮ ਤੋਂ ਚੱਲਣਾ, ਕੰਟੇਨਰਸ ਆਇਆ ਦਿੱਲੀ ਆਇਆ ਜਾਂ ਬੰਬੇ ਆਇਆ, ਸ਼ਿਪ ਤੋਂ ਮੰਡੀ 'ਚ ਆਉਣਾ, ਮੰਡੀ 'ਚੋਂ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਆਇਆ, ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਤੋਂ ਫਿਰ ਦੁਕਾਨ ਦਾ, ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ 4 ਤੋਂ 5 ਮਹੀਨੇ ਪੁਰਾਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਟੇਸਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਫਰੈਸ਼ ਫਰੂਟ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਔਰ ਇਹਦੇ ਅੱਛੇ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਨੇ। ਫਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਵੇਚਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਬਾਅਦ 'ਚ ਸੇਲ ਕਰਨ ਵਿੱਚ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸਰ ਇਹਨੂੰ ਸੇਲ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੇਲ ਕਰਨ 'ਚ ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤਾਂ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵਟਸਐਪ ਗਰੁੱਪ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨੀਅਰ ਡੀਅਰ 'ਚ ਸਾਰੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਦੂਸਰੀ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਸੁਸਾਇਟੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨੂੰ ਖਾਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ਫਿੱਕਾ ਲੈ ਕੇ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਟੇਸਟ ਕਰਵਾਓ, ਅਤੇ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜੀ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਇਹਨੂੰ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਵੱਡਾ ਕਿਸਾਨ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੀ?
इन्हें छोटा भी कर सकता जी, छोटा तुम देखो ना हूँ ये 10 फुट का फासला खाली है ये अपना तुम कोई भी अपने छोटी फसल लगा के तुम ये भी मल्टीक्रॉप करो। मैं भी खुद भी कर दा हूँ, अपने तो अपने फुलों की खेती की फुलों का सीजन हो गया हूँ खत्म करते दोबारा फिर आप कुछ लगाऊंगा। की संदेश देना चाहोगे आम किसानों जो रिवायती फसलों फस चुके हैं? देखो अपना संदेश तो यही है जी, आप यही कहोंगे कि आप सरकारों पर निर्भर ना रहिए जी, मतलब कि कोई भी चीज़ हैगी है जिम्मे तेन पहले दस ही रहा है क्योंकि सरकार मतलब कह दें जिम्मे आप झोने बहुत ज़्यादा बीमारी सी इस बार कुछ इलाके तो ऐसे है साढ़े माझे के बच्चे पूरे तो पूरे ही खत्म हो गए, सरकार ने गुरदौरी करवाती है जी मुआवजा का 1 रुपया भी नहीं मिले है तो जी आप हट के उन्होंने चीज़ों तो जाइए तो कुछ आप मिक्स जी फार्मिंग करिए जिद सू मतलब कि साढ़े सोर्स ऑफ इनकम बढ़ जाएंगे और सरकार के उपर निर्भर ना रह के आपने प्लेटफॉर्म क्रिएट करिए जिमें FPO है गए जो किसान समूह संस्था है आप रल के उन्होंने चीज़ों के पिछले एक प्लेटफॉर्म तैयार करिए जिस तो सूँ एक अच्छा मुनाफा मिल सके। धन्यवाद।